आप लोगों ने खीर कब से ली है ये? पहली बार? पिछले 3-4 साल से ले रहे आपको कैसा लगा? मेरे को बहुत अच्छा लगा। मतलब मेरे को जैसे सर्दी जुकाम नजला रहता था वो पूरे 1 साल तक नहीं हुआ। नहीं हुआ लेकिन कोई मेडिकेशन? नहीं, कोई मेडिकेशन नहीं है। आप कब से ले रहे हैं? मैं सर 3-4 साल से ले रहा हूँ। कैसा लग रहा है आपको? अच्छा लगता है और ये इसका फ़ायदा बहुत लगता है मुझे। 30-35 साल से एक जो साइनस जैसे। आपने कब से लिए? आप सब लोगों को गोपाला जी का नमन। देखिए, सुना आपने, क्या कोई विश्वास करेगा कि खीर खा के इंसान की खांसी ठीक हो गई, जुकाम ठीक हो गया, नज़ला ठीक हो गया, दमा ठीक हो गया, अस्थमा, रेस्पिरेटरी चैनल जो श्वसन तंत्र की जो बीमारियां हैं, जो श्वसन तंत्र की बीमारियां हैं, उनसे बहुत आराम मिला। और बहुत सारे लोगों के तो ऐसे इंटरव्यू मिले, ऐसे लोगों ने अपने अनुभव बताए कि ये खीर खाने के बाद में उनका दमा बिल्कुल ही ठीक हो गया, उनकी खांसी बिल्कुल ठीक हो गई। जो इन्हेलर लेते थे, जो पफ लेते थे, जो मेडिकेशन पे थे, 100% कहते थे मॉर्निंग में उठते थे तो इतनी बेचैनी कि जुकाम के मारे पानी से नाक से पानी इतना बहता था, आंखों से पानी, कि बुरी हालत हो जाती थी, वो ठीक हो गए। मैंने सैकड़ों लोगों के इंटरव्यू लिए, थोड़ा कट शॉर्ट करके मैं इंटरव्यू लोगों के दिखा रहा हूँ आपको। अगर मैं नहीं दिखाता तो शायद विश्वास नहीं करता। इस दिव्य खीर में है क्या, इसमें क्या घटक हैं, ये कब दी जाती है, इसको कौन देता है, इसका मैं आपको, जो हमारे वैद्य जी हैं, हमारे टेक बल्लभ जी, ये निस्वार्थ सेवा भाव से काम कर रहे हैं, किसी से शुल्क नहीं लेते। मगर इसकी कंडीशन सिर्फ ये है कि ये मॉर्निंग में निहार मुँह ली जाती है और इसको कैरी नहीं किया जा सकता, क्योंकि घंटे 2 घंटे बाद इसकी जो गुणवत्ता है वो ख़त्म हो जाती है। तो अगर किसी को लेना होता है तो यहीं आके वो लेता है। दूर दूर से भी आते हैं लोग बाग, हमारे अपने लोकल के ही नहीं, बाहर से भी लोग आते हैं, क्योंकि इसको अगर भेजेंगे बाहर तो प्रॉब्लम होगी ना। अगर मान लीजिए धूप में एक्सपोज हो गई, ये पूर्णिमा की रात्रि में सारी रात, ये चांदनी रात में एक्सपोज करी जाती है, सारी रात ये बनाई जाती है। इसके मैं पिछले वीडियो भी आप मेरे देख सकते हैं। अगर इंटरेस्टेड हैं तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, इसके क्या घटक हैं, कौन बनाता है, कैसे बनाता है, कितनी मेहनत से बनती है, कितनी मशक्क़त करनी पड़ती है इसको बनाने में, ये जो वैद्य जी बताएंगे आपको वीडियोज़ में, पिछले वाले वीडियोज़ में। और वैद्य जी का मैं इंटरव्यू भी दिखा देता हूँ इस वीडियो के एंड में, बीच में कहीं। तब तक आप देखिए, लोगों के अनुभव सुनिए और देखिए। उद्देश्य मेरा, मैं कोई एजेंट नहीं हूँ, मैं कोई प्रमोट नहीं कर रहा हूँ। मैं ये ज़रूर सलाह दूंगा कि अगर मेडिकेशन अपने डॉक्टर, जो आपके फिजिकल मैनेजमेंट एक्सपर्ट्स हैं, उनकी सलाह पे ज़रूर चले। मैं उसको कभी कंडम नहीं करूँगा, क्योंकि आदमी का इन सब चीज़ों में देखिए इमरजेंसी नहीं है। अगर इमरजेंसी है तो भागता फिर आदमी एलोपैथिक ही तरफ है। तो उनकी एडवाइस पे, उनके जो मेडिकेशन चल रहा है, अगर छोड़ रहे हैं तो, नहीं छोड़ रहे हैं तो। गोपाला जी मोटिवेशन वीडियोस का कहीं भी कोई रिस्पॉन्सिबल नहीं है इसमें, कहीं कोई मैं भी इसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। आप कहें कि मुझसे मैंने खीर दवा खा के खीर खानी शुरू कर दी, मगर जो परिणाम मिले, जो देने का उद्देश्य सिर्फ ये कि दिव्यता ज़रूर है, चंद्र की जो किरणें पड़ती हैं, इनमें क्या ऐसे विशेष गुणधर्म हैं जो इस खीर में अमृत तुल्य गुण भर देते हैं और लोगों को जो इस टाइप के अस्थमा के जो संबंधी प्रॉब्लम्स होती हैं वो ठीक होने लगती हैं। देखिए, इंटरव्यू सुनिए। और एक रिक्वेस्ट, अगर अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, फॉरवर्ड करें। नोटिफिकेशन बेल आता है ना, इसमें प्लीज़ ज़रूर क्लिक कर दिया करें। ऑल भी आता है तो ऑल में दबा देंगे तो जो सबसे पहले हमारे जो अपडेट्स होते हैं वो सबसे पहले आपको पहुँचेंगे। ज्वाइन बटन का फ़ायदा ये होता है कि आपके मैसेजेस हमें सबसे पहले अपीयर होंगे और हम प्रयास करेंगे, कोशिश करेंगे कि सबसे पहले हम आपके उत्तर दें, संतुष्ट करें आपको अपने उत्तरों से। देखिए, सुनिए, इंटरव्यू सुनिए और जो हमारे वैद्य जी, तेग बल्लभ जी हैं, इनका क्या कहते हैं, इनका भी संदेश सुनिए आप। देखिए, बहुत सारे लोग हैं जो गोपाला जी मोटिवेशनल वीडियोस देख के आए हैं और फेक नहीं हैं। कहीं सुना आपने, आप भी? हाँ जी, मैंने आपकी वीडियो ही देखी है। उसमें आपके जो व्यूवर्स थे उन्होंने बोला था कि हमें काफ़ी इफेक्ट हुआ है खीर खाने के बाद। उसके बाद मैं भी आई हूँ, मेरे परिवार के बहुत सारे लोग आए हैं। नहीं, ठीक है। एक तो देखिए, कोविड की वजह से रश कम है, नहीं तो 3 साल पहले इतना रश था यहाँ पे, भीड़ दुनिया भर की। आप रुड़की की ही हैं? नहीं, मैं यमुनानगर से, हरियाणा। तो हरियाणा से आई हैं आप? खीर कब से ली है ये? पहली बार? पिछले 3-4 साल से ले रहे आपको कैसा लगा? मेरे को बहुत अच्छा लगा। मतलब मेरे को जैसे सर्दी जुकाम नजला रहता था वो पूरे 1 साल तक नहीं हुआ लेकिन कोई मेडिकेशन? नहीं, कोई मेडिकेशन नहीं है। आप कब से ले रहे हैं? मैं सर 3-4 साल से ले रहा हूँ। कैसा लग रहा है आपको? अच्छा लगता है और ये इसका फ़ायदा बहुत लगता है मुझे। 30-35 साल से एक जो साइनस जैसे। आपने कब से लिए खीर? लास्ट ईयर से लिया मैं। कैसा रहा है? सही है, मतलब नहीं, मतलब स्वाद में नहीं,
ये मेरी बेटी है सर। अच्छा नहीं मतलब मेडिसिन साइनस है। साइनसाइटिस साइनस की वजह से तो साइनसाइटिस का अच्छा लेती है खीर इसकी, तो उसको 1 साल तक कुछ नहीं होता, लगभग 1 मतलब इसका साल। मतलब कोई मेरेकुल इफेक्ट है ज़रूर इसके अंदर, मानते हैं इस चीज़ को आप? चलो हैं, चलो चलो चलो। आप खीर कब से ले रही हैं? मेरा दूसरी बार है। लगा कैसा आपको? बहुत अच्छा, और मैं काफ़ी दिन से बहुत दिक्कत में थी। 3 साल से मेरे को ना एलर्जी की बहुत खांसी की प्रॉब्लम थी, और आज मैं बहुत ठीक हूँ। आप भी पहली बार ले रहे हैं खीर? सेकंड टाइम। लगा कैसा आपको? अच्छा है, मतलब एक बार लेने के बाद पूरी सर्दियों में जुकाम वुकाम नहीं होता। वेरी गुड। आप लोग पहली बार ले रहे हैं खीर? थर्ड बार। लगा कैसा? अच्छा लगा। नहीं अच्छा नहीं, स्वाद में नहीं, स्वाद में नहीं, आराम है। मतलब खीर खीर समझ के नहीं खा रही हैं? जी जी बहुत गुणकारी है। नहीं आप दवा समझ के खा रही हैं खीर? दवा समझ के मतलब अच्छा लगा? बहुत गुणकारी है। आप कब से खा रहे हैं खीर ये? भाई खीर तो मैं कई बार खा ली, लेकिन पिछले गत वर्ष नहीं खा पाया। नहीं लगा कैसा आपको? दवा का कैसा असर लग रहा है? बस दवाई तो दवाई ही है। नहीं मतलब असर हो रहा है इसका? बस मुझे तो विशेष असर नहीं, पर इतना मैं समझो कि इसके खाने से ही शायद मैं सही रूप से मतलब फ़ायदा कर रही है, फ़ायदा कर रही है, फ़ायदा कर रही है। आप लोग, आपका तो हो गया। आप कब से ले रहे हैं भाई साहब खीर? 3-4 साल से ले रहा, और इससे बड़ा फ़ायदा है मुझे तो। मतलब ये जो दिव्य खीर माने इसको, हाँ जी, है ना, दिव्य खीर माने, जैविक खीर है, बिल्कुल जैविक मतलब खीर। कुछ असर है? इसका असर है जी, काफ़ी असर है, ऐसा नहीं। आप भाई साहब कब से ले रहे हैं खीर ये? मैं लगभग ले रहा हूँ सब 10 साल से। लगा कैसा आपको? बहुत बढ़िया लगा साहब, इससे आराम है, बच्चे को आराम है। नहीं बेटा छोटा बच्चा, ये आपका नाती है। बेटे बता कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है। नहीं स्वाद में नहीं यार, टेस्ट में नहीं, कभी मतलब कहेंगे मुझे स्वादी लग रही है, वैसे कैसा लग रहा है? आपको अब इसको आराम है। बताओ बेटे। आराम लग रहा मतलब खांसी जुकाम होता था? हाँ, पहले खांसी जुकाम रहता था। हाँ तो मतलब इसको, खांसी जुकाम रहता था। हाँ और जब से दवाई ले रहे हैं तब से इनको बहुत आराम हुआ। इनका कोई मेडिकेशन? पर मेडिकेशन तो ये कि इनको जो जुकाम वगैरह होता था पहले, अब वो नहीं हो रहा है इनको। बहुत आराम मिला। आप भाई साहब कब से ले रहे हैं खीर ये? मैं भी पिछले 3-4 साल से जुड़ा हुआ हूँ। नहीं लगा कैसा आपको? बहुत अच्छा है, इससे फ़ायदा है। मैंने अपनी पत्नी के लिए भी ले लिया है, घर ले जा रहा हूँ मैं। उनको खांसी की बड़ी प्रॉब्लम है, शुगर की भी प्रॉब्लम है। मतलब जो रेस्पिरेटरी चैनल है, जो सांस की प्रॉब्लम्स है, हाँ उसमें फ़ायदा है, बहुत फ़ायदा है। अच्छा जी जी, धन्यवाद। अच्छा सर। आप भाई साहब एक सेकंड, आप ले रहे हैं खीर, कैसा लगा आपको? बहुत अच्छा। नहीं स्वाद में नहीं, नहीं स्वाद में नहीं, मैं कह रहा हूँ जी, आप गलत समझ रहे हैं। नहीं मेरा मतलब कि इसका मेडिसिनल इसका इफेक्ट। जी जी, मैं भी 3-4 साल से ले रहा हूँ। मुझे ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम थी। अच्छा। और डॉक्टर एलोपैथिक में मैं मिला था, तो उन्होंने बताया कि जब भी मौसम चेंज होता है तभी आपको थोड़ा दिक्कत नहीं होती चेंज ऑफ वेदर से तो जो रेस्पिरेटरी चैनल डिफेक्ट्स हैं, जी, जी। मगर इससे आपको अच्छा लग रहा है? बहुत नहीं, बहुत लाभ भी है। चलिए पिछले बहुत 3-4 अच्छा, साल बहुत अच्छा। आप कब से ले रही हैं खीर ये वाली? फर्स्ट टाइम ले अंकल। फर्स्ट टाइम, अभी तो रिजल्ट मिलेगा आपको। आप खीर पहले भी ले चुके हैं आप? हाँ जी, मैं काफ़ी टाइम से ले रहा हूँ। 2011 में मुझे ब्रोंकाइटिस का वो हुआ था, और जब से मैं ले रहा हूँ और मैं ठीक हूँ, स्वस्थ हूँ। मैं अच्छा लग रहा है आपको? बहुत अच्छा लग रहा है, मैं अक्सर लेता रहता हूँ। अच्छा। हाँ जी। ये वर्ष में कितने बार वितरित होती है? 3 बार होती है वर्ष में 3 बार। हाँ जी, ये जो है इसमें शरद पूर्णिमा, इससे अगली पूर्णिमा और उससे अगली तीन पूर्णिमा से 3 पूर्णिमा, 3 बार लगातार 3 पूर्णिमा। आपको कैसा लगा भाई? आप लेनी है क्या? बहुत अच्छा लगा जी। कब से ले रही हैं आप? हम तो पहली बार ही आए हैं। अच्छा अभी आप भी पहली बार आए आप? हाँ बच्चे बता कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है खा के, और आधी प्रॉब्लम थी जो खांसी जुकाम की, वो तो इसे खाने से ही दूर हो गई। मतलब कितने दिन से ले रही हैं आप? 5-6 ईयर हो गए इसको लेते लेते। मतलब कोई दवा लेती हैं आप इसके बाद? अब कोई दवा नहीं है, पहले थी बहुत दवाई, लेकिन अब सब दवाई छूट गई इसको खाने से। ये बेटी है आपकी? बेटी है सर। तो मतलब आपको कोई दवा की कोई उसकी ज़रूरत नहीं, कोई जरूरत नहीं है। 5-6 साल से ले रही है गुड़िया। बेटे एक मिनट, आप पहली बार आ रही हैं? हाँ जी। कैसा लग रहा है? अच्छा एक्सपीरियंस है। बस एक मिनट आपको कैसा लग रहा है बताइए? बहुत अच्छे हैं ये। मैं तो बहुत वर्षों से आता हूँ, और चूँकि मुझे पहले अच्छा लगा तो इसीलिए कंटिन्यू कर रहा। अभी आया मैंने खीर खाई। इसका मतलब दवा में जो सांस की प्रॉब्लम, खांसी की प्रॉब्लम, रेस्पिरेटरी डिफेक्ट। मुझे खांसी थी, और खांसी में मुझे बहुत लाभ हुआ। बल्कि फिर मैं बाद में दुकान पर गया, इन्होंने कहा ये तो वर्ष में एक बार वही मिलेगी आपको खीर। मतलब आराम लगा आपको, कह सकते हैं फायदेमंद? हाँ फायदेमंद, नो डाउट। वैसे एक सेकंड,
स्टेज पे अलग बात थी। हाँ जी। लगा कैसा आपको ये बताइए। मुझे बहुत अच्छा कार्यक्रम लगा, मैं लगातार जुड़ा हुआ हूँ इसमें, करीब 20 साल से जुड़ा हुआ हूँ मैं तो। नहीं, दवा का इसका लाभ में जो लाभ रोग, होता है, लाभ बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि कोई कोरोना भी निकल गया इस बीच में, हमें पता नहीं लग पाया कोई भी। अच्छा मतलब पूरा निकल गया। कोरोना हुआ कोई नहीं, असर नहीं दिखाई। मतलब इफेक्टिव है इसका मतलब। हाँ इफेक्टिव है, बहुत बढ़िया। आप भाई साहब कब से ले रहे हैं ये? मैं तो बस पिछले 2 वर्ष से ही है। पिछले वर्ष तो मैं आ नहीं पाया था, लेकिन उससे पहले वर्ष जो है मैंने ये नहीं, इसका लाभ आपको जो सांस में, खांसी में, रेस्पिरेटरी चैनल में, श्वसन तंत्र में। जी बस अब तो ऐसा ही लगता है कि लाभ तो है ही है बस अब ना। मतलब कुछ लाभ कह सकते हैं आप? हाँ जी कह सकते हैं। जी जी जी, थैंक यू। हमें प्रभाव पूछना है कि इस खीर का जो पूर्णिमा के, शरद पूर्णिमा के दिन बढ़ती है, आगे सक्सेस से 3 पूर्णिमाओं में बढ़ती है, इसका इफेक्ट कैसा लग रहा है आपको? बहुत अच्छा इफेक्ट होता है वैसे तो। देखो जो किरणें पड़ती हैं उससे खीर वैसे ही अमृत हो जाती है, साथ में इसमें औषधि मिली होती है, औषधि मिलने से गुण इसके भी 100 गुना बढ़ जाते हैं। तो मतलब अच्छा लगा आपको, कह सकते हैं। बहुत अच्छा। चल, बहुत बहुत धन्यवाद। आप कब से ले रही हैं खीर ये वाली? मैं तो पहली बार ही आई हूँ, पहली बार ही। अच्छा चलिए, आपको तो रिजल्ट देखना है अभी। चलिए, आप कब से खीर ले रहे हैं ये? मैं भी आई हूँ थोड़ी से, तो डॉक्टर प्रदीप आई हूँ मैं भी, इसका मतलब असर है इसका दवा का? हाँ। इसका बच्चे का? बेटे एक मिनट, आप कब से ले रही हैं खीर? मैं तो पहली बार ही आई अंकल। अच्छा, अभी तो मतलब स्वाद के हिसाब से ले रही हैं अभी, ये दवा के हिसाब से ले रही हैं? नहीं, मम्मी के लिए ले जा रही हूँ। अच्छा, मम्मी को कुछ फ़ायदा हुआ? पहली बार लिया उन्होंने? आप लोग कहाँ से आ रहे हैं? खोलिए, एक मिनट खोलिएगा। नमस्कार। आप कब से ले रहे हैं वैसे खीर? हम डॉक्टर सुधीर गुप्ता हैं और हम यहाँ पर 25 साल से सेवा कर रहे हैं। मतलब फ़ायदा हो रहा है दवा? हाँ, सबको फ़ायदा हो रहा है, बहुत ही फ़ायदा हो रहा है। ओके। आप लोग कब से ले रहे हैं खीर ये वाली? पहली बार आए जी, पहली बार आए। फर्स्ट टाइम आ रहे हैं आप लोग? हाँ जी, मतलब इसका असर देखेंगे? हाँ तो कहीं सुन के आए होंगे ना किसी से? हाँ जी, हमने पर अपने घर पर बनाया कर वैसे ही खाई थी खीर, तो बहुत अच्छा लगा था, लाभ भी हुआ कुछ। ये तो दवा वाली खीर है ना? हाँ जी, ये दवा वाली हमने वैसे उसको मोबाइल पर देख, मतलब कहीं से तारीफ सुनी होगी आपने? हाँ जी, तारीफ सुनी। मतलब इसका मतलब सैकड़ों हजारों जगह जा रही है चीज। हाँ आप लोग सब पहली बार? हाँ जी। चलो, ऑल द बेस्ट, थैंक यू। आप भाई साहब, ये हमारे वैद्य जी, सारे दुनिया का इंटरव्यू लेता हूँ, वैद्य जी रह जाते हैं। 30 सेकंड में क्या कहेंगे आप? जो आयुर्वेद का सबसे अद्भुत योग है वो आज का ये औषधि खीर है, क्योंकि इसमें जो है वो पूर्ण मनोयोग से, शास्त्रों से अनुकूल, शास्त्रों के नियमानुसार ये सब बना गया। ताज़ी जड़ी बूटियाँ जंगल से। सबसे बड़ी चीज़ मुहूर्त आज का समय साल भर का, उसमें सबसे उत्तम समय, सबसे उत्तम गाय का दूध, सबसे उत्तम चावल, सांठी के चावल, और सबसे उत्तम जड़ी बूटियाँ जो होली प्लांट्स में आती हैं, उन सब का समावेश करके ये दिया गया। मतलब जो घटक हैं आपके, ये घटक भी सारे आप अपने ही, इसमें लगभग कितने घटक हैं इसके अंदर? इसमें 10-12 घटक हैं जो हम स्वयं अपने आप जा करके, अपना आदमी जाकर जंगल से लेके आते हैं। तो मतलब बाजार में चीज़ें होती हैं, ये उपलब्ध नहीं है आपके? ये उपलब्ध है, तो उसमें डुप्लीकेसी का भी है, और निकृष्ट होने का, अच्छी ना मिले ऐसा भी है। अच्छा, बाजार में उत्तम चीज़ नहीं मिले। बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोग, ये लड़ाई हो रही है? नहीं, मैंने खीर ना बनी हो इसलिए लड़ रहे हो। हमारी कैसा लगा आपको, ये बताइए? अच्छा लगा जी, हमने एक बार पहले भी खाई थी कहीं और से। नहीं, इसका दवा में क्या असर लगा आपको? क्या प्रॉब्लम थी? सांस की दिक्कत है जी, गले में आराम लगा है, बलगम सांस में। अब जैसे कोई दवा लेती हैं आप? हाँ जी। नहीं, इसके अलावा कोई दवा ले रही हैं? इनहेलर लेना पड़ता था। तो अब ले रही हैं आप इनहेलर? ना जी, आज पहली बार लिया तो मैंने। अच्छा, आपका? सर, मेरे बेटे को प्रॉब्लम है, यही एलर्जी प्रॉब्लम है। मैंने यूट्यूब पे आपकी वीडियो देखी थी अभी 2-3 महीने पहले, तो वो देख के मैं यहाँ मिनट आपके भी लूँगा शब्द। कैसा लग रहा है आपको खीर का, ये बताइए? बहुत अच्छा लग रहा है। नहीं, अच्छा नहीं, दवा में कैसा है, इसका दवा के रूप में कैसा लग रहा है? दवा में तो हर साल करते हैं ना, बहुत अच्छा लाभ होता है सबको इस खीर से। क्योंकि मैं देख रहा हूँ इस बार पिछले बार से जो रुड़की शहर के अलावा बाहर के लोग भी आ रहे हैं, विशेष रूप से जिन्होंने गोपाल राजू मोटिवेशनल वीडियोस देखा, 5 जने मुझे मिले जो वीडियो देख के यहाँ आए जी। तो मतलब क्या कहेंगे आप? तो ऐसा है ना, वो यहाँ से जो बात फैलती है ना, तो फ़ोन के थ्रू कैसे करते हैं लोग, आपस में रिश्तेदारों को बुलाते हैं, उसका बहुत प्रभाव पड़ता है। मतलब अच्छा लग रहा है, होता है, लोग चले गए। आपने ली खीर? चलो, ये बच्चे लोग देखें। आप लोग पहली बार आ रहे हैं? नहीं, हम सेकंड टाइम आए। कैसा लगा आपको? आप तो मिले थे पहले बार भी? हाँ। कैसा लगा आपको, बताइए? हमें बहुत रिलीफ मिलता है इस वाली खीर। नहीं, मतलब इससे रियली जो रेस्पिरेटरी चैनल या श्वसन तंत्र की प्रॉब्लम, हाँ,
खांसी जुकाम? सब चीज़ में बहुत रिलीफ है और काफ़ी टाइम से मतलब मुझे हो रहा था 4 साल से, लेकिन अब जब से ये खाना शुरू करा पूरे ईयरली मतलब वो इम्यूनिटी पावर आ जाती है इससे। इम्यूनिटी पावर बढ़ाने के। हाँ। आप बताइए। मेरी तबीयत ठीक नहीं है। अच्छा, आपकी तबीयत नहीं तो मतलब इसलिए से पहले खीर आपने? नहीं, मैंने ली है पहले भी है, मेरे को आराम मिलता है ऐसे खा के। मतलब आराम मिल रहा है। आप लोग पहली बार ही आए हैं। आप भी पहली बार? नहीं, कैसा लगा आपको? अच्छा था। नहीं अच्छा नहीं, मतलब स्वाद में नहीं।